হাতে আর মাত্র একদিন আগামী তেরোই জানুয়ারি থেকেই শুরু হচ্ছে কুম্ভ মেলা আর তাই ইতিমধ্যেই পুণ্যার্থীদের উপচে পড়া ভিড় লক্ষ্য করা যাচ্ছে প্রয়াগরাজে মহাকুম্ভে অংশ নিতে হাজির সন্ন্যাসীরাও বহু দূর দূরান্ত থেকে পুণ্যার্থীরা এখানে এসেছেন পুণ্য স্নানের উদ্দেশ্যে এরই মাঝে দেখা গেল এক রুদ্রাক্ষ বাবাকে নাম শুনে অবাক হলেন আসলে এই রুদ্রাক্ষ বাবা হলেন দিগম্বর অজয়গিরি এগারো হাজার রুদ্রাক্ষ রয়েছে তার শরীরে আর রয়েছে একটি ডুগডুগি রুদ্রাক্ষ বাবা হিসাবেই পরিচিত তিনি মহাকুম্ভে অংশ নেওয়া পুণ্যার্থীদের তাক লাগাচ্ছে তার এই রূপ শরীরে এত রুদ্রাক্ষ রাখার কারণ কি তা নিজেই জানালেন রুদ্রাক্ষ বাবা রুদ্র মতলব হতে শিব শিব নাম রুদ্র আক্ষ মতলব হতে আখ ও শিবকে অশ্রু সে যাব সতী বিয়োগ মে শিবজি आंखों से नेत्रों से अश्रु की बूंद गिरी थी धरती मृत लोग पे तो उस समय उस अश्रु के बूंद से रुद्राक्ष की उत्पत्ति हुई तो ये भगवान शिव का अंश है शिव का अंश अर्थात शिव ही है इनके विभिन्न मुखी होते हैं इनके जो धारिया होते हैं उनको मुख बोलते हैं एक से इक्कीस मुखी तक के रुद्राक्ष होते हैं ये अलग अलग भगवान के स्वरूप में भी इनको माना जाता है और ये जब रुद्राक्ष की माता शिव से जुड़े हुए हैं शिव की अंश है शिव ही है तो इनको मंत्र जप करने के लिए साधु संत अपने हाथों में गणना के तौर पे रखते हैं और ये अपने आप में अलौकिक है दिव्य है तो इसको इसलिए भी धारण करते साधु संत अगर बात करें तो कितने किलो आपने रुद्राक्ष धारण किया होगा देखो मैं ग्यारह हजार रुद्राक्ष धारण करता हूँ सर्वप्रथम मैं दिगंबर सन्यासी नागा बाबा हूँ तो दिगंबर सन्यासी जितने भी हैं सभी को गुरु महाराज से सर्वप्रथम रुद्राक्ष की प्राप्ति होती है तो रुद्राक्ष सभी सन्यासी नागा सन्यासी जितने भी होते सभी रुद्राक्ष धारण करते मैंने विशेषतः ग्यारह हजार रुद्राक्ष धारण किया है ग्यारह हजार रुद्राक्ष धारण करने का एक विशेष महत्व है शिव पुराण के अनुसार जो नियम नियम अनुसार ग्यारह हजार रुद्राक्ष धारण करते हैं, वो भगवान शिव के रुद्र स्वरूप माने जाते हैं। और अब दिगंबर दिगंबर या अर्थात शिव शिव का ही नाम दिगंबर है तो अब शिव के गण होते हैं, तो हमारा वेशभूषा भी ऐसा ही होता है এছलिए भी সেজে উঠেছে প্রয়াগরাজ त्रिवेণী সঙ্গমে পূর্ণ স্নান শুরু হবে 14 জানুয়ারি থেকে তাই স্বাভাবিকভাবেই এখন পূর্ণ স্নানের প্রস্তুতি নিতে শুরু করেছেন পুর্ণার্থীরা আগামী 13 জানুয়ারি থেকে শুরু হয়ে এই মহাকুম্ব মেলা চলবে আগামী 26 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ব্যুরো রিপোর্ট ওয়ান ইন্ডিয়া বাংলা